शॉर्ट स्टोरी इन हिंदी, मोर और सरस। एक झील किनारे एक मोर रहता था। उसे अपने सुंदर सुंदर पंख बहुत अच्छा लगते थे। एक दिन एक सरस भी वही रहने आ गया था। मोर ने कहा, तुम्हारा स्थान पर स्वागत है। अब मोर ने अपने पंख फैलाया। चमकीली धूप में उसके रंगीली पंख बहुत सुंदर लग रही थी। झील की पानी में उनकी परछाई देख रही थी। वो अपने पंख को देखकर गर्व महसूस करने लगा। गर्व में डूबा मोर ने बोला, मेरे पंख देखो, देखा कितना सुंदर और आकर्षण है। तुम्हारे पंख से बहुत अधिक सुंदर है ये। सारस मोर के घमंडी भाव को पहचान गया। वो बोला, मेरे पंख जैसे भी है, पर उनकी सहायता से मैं उड़ तो लेता हूँ। तुम्हारी सुंदरता किसी काम की नहीं है। तुम अपने पंखों से उड़ तक नहीं सकते। सारस की सीधी सापात बात से मोर को वास्तविकता का एहसास हो गया। उसने फिर घमंड करना छोड़ दिया। थैंक यू गाइस। शॉर्ट स्टोरी इन हिंदी, मोर और सरस। एक झील किनारे एक मोर रहता था। उसे अपने सुंदर सुंदर पंख बहुत अच्छा लगते थे। एक दिन एक सरस भी वही रहने आ गया था। मोर ने कहा, तुम्हारा स्थान पर स्वागत है। अब मोर ने अपने पंख फैलाया। चमकीली धूप में उसके रंगीली पंख बहुत सुंदर लग रही थी। झील की पानी में उनकी परछाई देख रही थी। वो अपने पंख को देखकर गर्व महसूस करने लगा। गर्व में डूबा मोर ने बोला, मेरे पंख देखो, देखा कितना सुंदर और आकर्षण है। तुम्हारे पंख से बहुत अधिक सुंदर है ये। सारस मोर के घमंडी भाव को पहचान गया। वो बोला, मेरे पंख जैसे भी है, पर उनकी सहायता से मैं उड़ तो लेता हूँ। तुम्हारी सुंदरता किसी काम की नहीं है। तुम अपने पंखों से उड़ तक नहीं सकते। सारस की सीधी सापात बात से मोर को वास्तविकता का एहसास हो गया। उसने फिर घमंड करना छोड़ दिया। थैंक यू गाइस।